गोल पेपर प्लेन बनाने का आसान तरीका। आज हम बनाएंगे एक गोल पेपर प्लेन जो उड़ने में बेहद मजेदार है। आपको चाहिए एक अचार पेपर, कैंची और टेप। ये बहुत ही सिंपल है बनाने के लिए। पेपर को फोल्ड करके आप इसको बना सकते हैं। इसे उड़ाकर देखें और इसके मजेदार गोलाकार उड़ान का आनंद लें। अब आपका गोल पेपर प्लेन तैयार है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और सब्सक्राइब करना न भूलें।